तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग चलते हैं और चलते चलते एक आपके लिए हम लोग नया वीडियो लेके आए हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये एक ट्रक ड्राइविंग गेम है और इसमें हम लोग चलेंगे और ऑफ रोडिंग गेम है ये दोस्तों। तो ऑफ रोडिंग गेम है तो अच्छा ही होगा। और कार और बाइक तो सभी लोग ऑफ रोड करते हैं, लेकिन हम आज आपके लिए ट्रक लेकर आए हैं। इसमें जो है कि अगर आप लोग को वीडियो ये अच्छा लगे तो लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें और उसके बाद वीडियो में बने रहिए दोस्तों। अगर बने रहेंगे तभी आपको अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा तो आप कमेंट करेंगे। अगर आप थोड़ा सा वीडियो देखकर आप हट जाएंगे तो आपको अच्छा नहीं लगेगा, आप बोलेंगे कि ये नहीं है वो नहीं है। लेकिन जब पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम इसे पास ले लेते हैं, उसके बाद चलिए देखते हैं क्या होता है। तो पास ले लिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो इसमें शॉर्टकट रास्ता लेंगे तो ख़त्म हो जाएगा गेम। शॉर्टकट नहीं, जैसे जैसे रास्ता दिया हुआ है उसी तरह आपको चलना है। अगर आप इधर उधर करेंगे तो आपको दिक्कत होगा, या तो फिर से गेम चालू हो जाएगा या फिर मतलब फिर से गेम चालू हो जाएगा, फिर उसके बाद आपको फिर से लेवल पूरा करना पड़ेगा। हाँ, जैसे जैसे रास्ता है उसी तरह आपको चलना है। और इसमें सिर्फ दो ही ट्रक हैं, एक जो वहाँ पे खड़ी थी और एक मैं ये जो चला रहा हूँ। इसमें 4 राउंड मिलता है। अगर आप किसी भी गाड़ी से टकरा गए या टच हो गया तो एक पॉइंट ख़त्म हो जाएगा। और नीचे यहाँ पे दिया हुआ है, ट्रक के जस्ट नीचे यहाँ पॉइंट दिया हुआ है। और इसमें हमारा लगता है कि 0 पॉइंट है। अगर किसी भी ट्रक से आप टकराते हैं या कार से टकराते हैं या किसी भी गाड़ी से टकराते हैं तो आपका 1 पॉइंट ख़त्म हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा इसमें 4 पॉइंट है। और 4 पॉइंट अगर चारों पॉइंट आपने गंवा दिया तो फिर से ये गेम चालू हो जाएगा। इसीलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। बहुत ही यूनिक गेम है। अच्छा लगने के लिए, मतलब बाइक और कार तो सभी लोग चलाते हैं, ऑफ रोडिंग करते हैं, रोड पे चलाते हैं, लेकिन ट्रक की कोई बात ही अलग है दोस्तों जी। लंबा वीडियो ज़रूर है लेकिन अच्छा वीडियो है। आप ही लोग के लिए, आप ही लोग के आशीर्वाद से मैं बना रहा हूँ। और आप लोग को अच्छा लगे तभी सपोर्ट कीजिए दोस्तों और आगे बढ़ाइए। और गेम के रिलेटिव मैं हर वीडियो डालूँगा, जैसे कि ट्रक का हो गया, बस का हो गया या कोई और का हो गया। जो भी आप लोग कमेंट करेंगे, अगर मोबाइल के थ्रू रहेगा तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करूँगा कि मैं वो वीडियो बना कर डालूँ, ठीक है। अगर जो भी त्रुटियाँ हों तो आप कमेंट कीजिए कि नहीं भाई यहाँ गलती है वहाँ गलती है, तो मैं अगली बार से अगली वीडियो से मैं सुधार दूँगा। लेकिन दोस्तों कहना तो पड़ेगा इस गेम को, लेकिन बहुत ही बहुत ही अच्छा गेम है, मानना पड़ेगा इस गेम को। इसलिए क्योंकि ऑफ रोडिंग इसमें ऐसा है कि कब कहाँ से कुदा देगा कोई गारंटी नहीं है, और कब कैसा रास्ता आ जाएगा कैसा नहीं आएगा, चौड़ा आएगा पतला आएगा या आसपास इधर उधर कुछ रहेगा ही नहीं। और कहते हैं कि मतलब अगर रास्ता है तो ठीक है, अगर पतला रास्ता आ गया तो फिर कैसे चलेगी। मान लीजिए बाइक तो चला जाएगा लेकिन कार नहीं जा पाएगी, कार भी नहीं जा पाएगी ना ट्रक जा पाएगी। अब देखिए यहाँ पे फंस गया है। अब फंस गया है तो भाई उसको निकालना भी ज़रूरी है, तो आगे पीछे करके निकाला जाए और या तो इधर उधर करके निकाला जाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, तो कोशिश करते हैं निकालने की आगे पीछे करके। ओहो भाई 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 साहब, ये देखिए पलट तो पलटेगी नहीं, लेकिन हाँ आगे पीछे करके हम निकाल लेंगे ज़रूर। देखिए अब निकलने ही वाली है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको निकलने में, लेकिन निकल जाएगी। चल भाई चल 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 जा चल जा चल जा चल रे भाया। आगे पीछे करके दोस्तों निकाल लूँगा, भले टाइम लगेगा तो कैसे, लेकिन भाई
गेम है तो है, उसको पूरा रूल रेगुलेशन से निकालना पड़ेगा, इसलिए कि आप लोग को प्रेरणा मिलेगी कि हाँ गलत है कि सही है, ऐसे निकाला जाता है कि वैसे। आप लोग भी बताएंगे कि नहीं कैसे निकाला जाता है। अगर गलत ठीक है, चलिए इस वीडियो में बने रहिए दोस्तों और आगे बढ़ते हैं।